والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بڑی محبت سے بابا سے بلند درود پاک سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا جد الحسن والحسين بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد خدا بزرگ توئی قصه مختصر کاروان صبر کے سالار زین العابدین کاروان صبر کے سالار زین العابدین دین حق کے مرکز انوار زین العابدین کاروان صبر کے سالار زین العابدین دین حق کے مرکز انوار زین العابدین دشمنوں کو بھی پناہ ملی سجاد کے در سے دشمنوں کو بھی ملی پناہ سجاد کے در سے خیر و برکت کے ہیں وہ مرکز زین العابدین کاروان صبر کے سالار زین العابدین آپ کی نسبت سے روشن ہیں روحانی نسبتیں آپ کی نسبت سے روشن ہیں روحانی نسبتیں اولیاء کے پیشوا سردار زین العابدین آپ کی نسبت سے روشن ہیں روحانی نسبتیں اولیاء کے پیشوا سردار زین العابدین بے لڑے جس نے یزیدی فوج کو دے دی شکست بے لڑے جس نے یزیدی فوج کو دے دی شکست آپ ہیں وہ صبر کی تلوار زین العابدین بے لڑے
बे लड़े जिसने यजीदी फौज को दे दी शिकस्त, आप हैं वो सब्र की तलवार ज़ैनुल आबिदीन। बेनवा साहिर पे भी चश्मे इनायत कीजिए, बेनवा साहिर पे भी चश्मे इनायत कीजिए, बज़्मे जाना के मालिको मुख्तार ज़ैनुल आबिदीन। बेनवा साहिर पे भी चश्मे इनायत कीजिए, बज़्मे जाना के मालिको मुख्तार ज़ैनुल आबिदीन, कारवाने सब्र के सालार ज़ैनुल आबिदीन, दीन हक के मरकज़े अनवार ज़ैनुल आबिदीन। खलीफा दोम अमीरुल मुमिनीन हज़रत सय्यदुना फारूक आज़म रदियल्लाहु ताला अन्हु, आपका मुबारक ज़माना है, फतूहात का सिलसिला जारी है। ईरान फतह हुआ, माल गनीमत हाथ में आया, मुजाहिदीन सहाबा फतह के बाद सय्यदुना फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु के 400 जमा थे। मुरादे रसूल सय्यदुना फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु मिंबर पर जलवा फरोज हुए। आपने सहाबा में माल गनीमत तकसीम फरमाया। ईरान के बादशाह की शहजादी हीरे जवाहरात से मुरस्सा व मुज़य्यन, वो भी माल गनीमत में आई। सय्यदुना फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु ने सहाबा से मशवरा लिया, फरमाया माल गनीमत तकसीम हुआ, बादशाह की बेटी शहजादी है, किसका मुकद्दर बनेगी, अपनी राय पेश करो। सहाबा ने अर्ज़ किया अमीरुल मुमिनीन आप खलीफतुल मुस्लिमीन, आप अमीरुल मुमिनीन, आपका बेटा शहजादा है अब्दुल्ला, ये शहजादी मुकद्दर बनेगी शहजादे का, इसे अपने बेटे अब्दुल्ला के सुपुर्द कर दीजिए। सय्यदुना फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु वो हैं जिनके बारे मेरे मुस्तफ़ा ने फरमाया, उमर जब बोलता है तो उमर की ज़ुबान पे हक जारी हो जाता है। सहाबा ने अर्ज़ किया शहजादी है मुकद्दर शहजादे का, आप अमीरुल मोमिनीन, आपका बेटा अब्दुल्ला शहजादा है। सय्यदुना फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया हमारा आपके साथ इत्तेफाक है, इत्तेफाक है इस बात पर कि शहजादी शहजादे के ही हिस्से में, शहजादी मुकद्दर शहजादे का, इस पर इत्तेफाक है, लेकिन इख्तिलाफ इस बात पर है तुम्हारी नज़र में मेरा बेटा शहजादा है, मेरी नज़र में अली का बेटा हुसैन शहजादा है। अदल देखिए, हक देखिए जो उमर की जुबान पे जारी है। तारीखी बात, तारीखी जुमला, सय्यदुना फारूक आज़म मजमा है सहाबा का, खलीफतुल मुस्लिमीन अमीरुल मुमिनीन सय्यदुना फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमा रहे हैं मेरी नजर में अली का बेटा हुसैन शहजादा है।
صحابہ کی موجودگی میں حضرت شہر بانو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کا نکاح حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ کر دیا۔ وہ شہزادی مقدر شہزادے کا، امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ شہزادے حضرت عمر کی نگاہ میں نکاح ہوا۔ پھر دنیا نے وہ منظر دیکھا، 25 جمادی الاولی 38 ہجری، جب اللہ نے امام حسین کو شہزادہ عطا کیا، آج دنیا اس شہزادے کو امام زین العابدین کے نام سے یاد کر رہی ہے۔ یہی وہ شہر بانو جو سیدنا امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ ہیں، یہی وہ شہر بانو جن کا نکاح خود حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کیا ہے۔ پھر شہزادہ ہے تو امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کا نام ہے علی، امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے تینوں شہزادوں کا نام علی رکھا، تینوں بیٹوں کا نام علی، بڑے تھے وہ علی اکبر کے نام سے معروف ہوئے، امام زین العابدین درمیان میں تھے علی اوسط کے نام سے معروف ہوئے، نام ہے علی، اور جو چھوٹے شہزادے تھے چونکہ وہ چھوٹے تھے تو علی اصغر کے نام سے معروف ہوئے، نام تینوں کا علی رکھا ہے، تینوں کا نام علی رکھا ہے، تو آپ کا نام علی ہے۔ تین کنیتیں آپ کی معروف ہوئی، ابو محمد، ابو بکر اور ابو الحسن، امام زین العابدین کی تین کنیتیں، ابو بکر، ابو محمد اور ابو الحسن، نام علی ہے، اور لقب آپ کو جو عطا ہوئے، ایک سجاد لقب عطا ہوا، دوسرا زین العابدین لقب عطا ہوا۔ سیدنا امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ تقوی و پرہیزگاری، جب وضو فرماتے تھے تو چہرے کا رنگ متغیر ہو جاتا تھا، لوگوں نے پوچھا حضرت اس کی وجہ کیا ہے، وضو کرتے ہیں رنگ بدل جاتا ہے، رنگ متغیر ہو جاتا ہے، وجہ کیا ہے؟ فرمایا جانتے نہیں ہو کس کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر نماز ادا کرنے والا۔ اللہ کی بارگاہ میں نماز ادا کرنے کا ارادہ ہے، اور جب وہ نماز ادا کرتے ہیں تو کس طرح مگن ہو کر اللہ کے جلووں میں گم ہو کر عبادت کرتے ہیں۔ سیدنا امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز ادا کر رہے ہیں، آگ لگ گئی، شعلے بڑھکنے لگے، لوگ جمع ہو گئے آگ بجھانے کی فکر میں، پھر آوازیں دیں شہزادہ حسین آگ لگ گئی، لیکن آپ نے سر انور سجدے سے نہیں اٹھایا، سجدہ طویل ہو گیا، لوگ آوازیں دیتے رہے فکر نہیں ہے، آواز کے ساتھ کہا گیا آگ لگ گئی ہے چہرہ اٹھا لیجئے، نماز ختم کر دیجئے، لیکن سجدہ لمبا ہو گیا آپ نے پرواہ نہ کی، آگ بجھ گئی، نماز مکمل ہوئی، لوگوں نے عرض کیا حضور آپ کو بلایا گیا، آوازیں دی گئیں اور آپ نے التفات نہیں کیا، توجہ نہیں فرمائی، وجہ کیا ہے؟ فرمایا تم دنیا کی آگ کی بات کر رہے تھے، میری نظر میں آخرت کی آگ تھی، آنے کی فکر میں لگا تھا، اب نماز ہو رہی ہے، شریعت نے اجازت دی ہے جان بچانے کے لیے نماز توڑی جا سکتی ہے، لیکن ان کی نماز کیسی؟ بخاری اور مسلم کی حدیث مبارکہ ہے،
जिब्रील आए महबूब अलैहि सलाम की बारगाह में इंसानी शक्ल में, तीन सवाल किए, इस्लाम क्या है, ईमान क्या है, मल एहसान, हमारी बात का ताल्लुक इसके साथ, मल एहसान, एहसान क्या है। इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया, अंतअबुदल्लाह का अन्ना का तरा फइल्लम तकुन तराहु फइन्नहु यराक। एहसान ये है कि तू अल्लाह की ऐसे इबादत कर, रब की इबादत भी कर रहा है, अपने रब का दीदार भी कर रहा है। वो तो सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन का जवाब था ना, लेकिन हकीकत क्या है, वो इबादत जो इस तरह मगन हैं, इस तरह जलवों में गुम होकर के नमाज पढ़ते हैं, और फिर विरासत में आपको ये चीज मिली है। मौला कायनात शेर खुदा से पूछा गया, प्यारे अली नमाज पढ़ते हैं, बताइए कभी रब को देखा है, अल्लाह का दीदार किया है? फरमाया बैठ जा, साइल बैठ गया। मौला कायनात बाबे मदीना इल्म ने बताया, फरमाया सुन, जब मैं नमाज पढ़ता हूँ ना, सजदा करने के बाद जब मैं बैठता हूँ, जिसे जलसा कहा जाता है, फरमाया अली उतनी देर तक दूसरा सजदा करता ही नहीं जब तक अपने रब का दीदार नहीं कर लेता। अंतअबुदल्लाह का अन्ना का तराहु, अली के शहजादे हुसैन, हुसैन के शहजादे फिर अली, अली बिन हुसैन बिन अली, इमाम ज़ैनुल आबिदीन, तमाम आबिदीन को नाज हो जिन पर, वो नमाज पढ़े और तवज्जो इधर हो जाए, इल्तिफात दुनिया की तरफ हो जाए, ऐसा हो नहीं सकता। हकीकत यही है, वो नमाज पढ़ रहे थे, बले से आग लग गई, लोग आवाज़ें देते रहे, बुलाते रहे, परवाह नहीं है, क्योंकि वो नमाज रब की अदा कर रहे हैं और इस पर अमल कर रहे हैं। अंतअबुदल्लाह कअन्नका तराहु, कि तू अल्लाह की इबादत कर, इस तरह रब की इबादत भी कर रहा है, अपने रब का दीदार भी कर रहा है। और फिर दूसरी बात, फइल्लम तकुन तराहु फइन्नहु यराक, अगर तू उसे नहीं देख सकता ना, तो ये यकीन कर जिस रब की तू इबादत कर रहा है वो रब तुझे देख रहा है। पैगाम लेकर जाइए, नमाज के अंदर तमाम आदाबो शराइत को मलहूज रख करके, पीर मोहम्मद करम शाह अज़हरी अलैहि रहमा तफसीर ज़ियाउल कुरान के अंदर आपने फरमाया, नमाज कायम करना है क्या? लोग तो गलत फहमी का शिकार हो गए ना, मनमानी तफसीर शुरू कर दी। अकीमुस्सला, अगर नमाज कायम करने का हुक्म है तो देखो नमाज कायम करना है क्या। फरमाया हर नमाज को उसके वक्त पर मुकम्मल आदाबो शराइत का लिहाज रखते हुए पढ़ना, इसको कहते हैं नमाज कायम, इसको कहते हैं नमाज कायम कर। फिर बड़ी वजाहत और सराहत से फरमा दिया, अगर कोई बंदा दिन में तीन नमाजें पढ़ के दो छोड़ता है, वो नमाज कायम करना नहीं है। अगर दो दिन नमाजें पढ़ी, तीन दिन छोड़ दी, वो नमाज कायम करना नहीं है। इन्नस सलात कानत अलल मुमिनीना किताबम मौकूता, वक्त मुकर्रा पर फर्ज है। फरमाया हर नमाज को उसके वक्त पर मुकम्मल आदाब व शराइत का लिहाज रखते हुए पढ़ना, इसको कहते हैं नमाज कायम कर। तो ऐसे नहीं हम आए महफिल में उठ के चले गए, पैगाम ही कोई ना हो, पैगाम है ये। सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का तज़किरा सुनने वालों, पैगाम है ये, वो नमाजों से कैसे मोहब्बत करते हैं, यही इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। फराइज तो फराइज रहे ना, वो तो अव्वल दर्जा है। आपकी इबादत का आलम यह था कि दिन रात में हजार हजार नवाफिल पढ़ा करते थे। ऐसे तो नहीं ज़ैनुल आबिदीन, सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह ताला नमाज पढ़ रहे हैं, अंतअबुदल्लाह कअन्नका तरा, अमली तफसीर देखिए, नमाज पढ़ रहे हैं, एक सांप आ गया, शैतान सांप की शक्ल में आ गया, डरावनी सूरत है, इमाम ज़ैनुल आबिदीन के सामने से वो सांप गुजर गया, लेकिन वो हुसैन के बेटे ज़ैनुल आबिदीन है ना, नमाज पढ़ रहे हैं ना। ऐसा नहीं था कि आप नमाज छोड़ के इधर उधर हो जाते,
नमाज कायम कर रहे हैं, नमाज पढ़ रहे हैं, वो सांप चक्कर लगाता रहा, नमाज पढ़ते रहे। जब आप सजदे में चले गए तो सांप ने आपके पांव का अंगूठा अपने मुंह में दबा लिया। सांप जहरीली चीज है, डंग मारे तो जान चली जाए। इमाम ज़ैनुल आबिदीन जानते हैं सजदे की हालत में सांप ने मुंह खोला, पांव का अंगूठा मुंह में दबा लिया, अभी नमाज छोड़ेंगे, नहीं छोड़ी। फिर उसने डंग चला दिया, नमाज नहीं छोड़ी। क्यों? जान जाती है चली जाए, नमाज नहीं जानी चाहिए, नमाज नहीं जानी चाहिए। ये क्या हो रहा है? बंदगी इस तरह कर रहे हैं, अंताबुदल्लाह कान्ना का तराहू। उन्हें क्या परवाह की आग लगी है, उन्हें क्या परवाह की वो सांप आ गया है, उन्हें क्या परवाह की जान जाती है, परवाह इसकी नहीं है। वो अल्लाह की ऐसे इबादत कर रहे हैं, रब की इबादत भी कर रहे हैं, अपने रब का दीदार भी कर रहे हैं। सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो, जब आपने अपनी नमाज को मुकम्मल किया, डंग बर्दाश्त कर लिया, दर्द बर्दाश्त की, नमाज को खत्म नहीं किया, जब नमाज मुकम्मल हुई ना तो हातिफ से तीन मर्तबा आवाज आई, आप ज़ैनुल आबिदीन हैं, आप ज़ैनुल आबिदीन हैं, आप ज़ैनुल आबिदीन। दीन हक के मरकज़े अनवार ज़ैनुल आबिदीन। और सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो आज दुनिया के अंदर, आज भी इस मुआशरा के अंदर उसका बड़ा मकाम होता है जो हज करके वापस पलट के आता है। हज किया है, अल्लाह के घर गया है, हम मुलाकात करते हैं, ज़ियारत करते हैं, हाजी साहब आए हैं, हज करके आए हैं। इतनी सहूलियात के बावजूद भी हाजी का एहतराम है, लोग उससे मुलाकात करते हैं, दुआ भी करवाते हैं। सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने कोई दो चार हज नहीं किए, आपने 25 हज किए हैं और 25 के 25 पैदल हज फरमाए। आप ज़ैनुल आबिदीन हैं, आप ज़ैनुल आबिदीन हैं। किस कदर इबादत से मोहब्बत है, इबादत से प्यार है। और फिर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत के बाद सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इमामत के लिए मुसल्ले पे आ जाते हैं। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला के भाई हैं इमाम मुहम्मद बिन हनफिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अली के बेटे हैं इमाम मुहम्मद बिन हनफिया। उन्होंने इमाम ज़ैनुल आबिदीन से कहा, मेरे भतीजे मैं तेरा चचा हूं, उम्र भी मेरी ज्यादा है, इमामत का हक मेरा है, मुसल्ला मेरे हवाले कर दीजिए। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने कहा, चचा जान आपका मकाम अलग से है लेकिन इमामत आपका हक नहीं है, इमामत हक है तो अली के बेटे हुसैन के बेटे ज़ैनुल आबिदीन का हक है। इमाम मुहम्मद बिन हनफिया कहते मेरा हक है, मुसल्ला मेरे सुपुर्द कर दिया जाए। ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं इमामत मेरा हक है, हकम मुकर्रर कर ले, कोई फैसला कर दे, चलो किसी को हकम बनाए, कोई फैसला कर दे। सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला ने कहा, चचा जान चले फैसला करवा ले, कौन फैसला करेगा? इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला ने कहा, चचा जान हजरे अस्वद हमारा फैसला करेगा। हजरे अस्वद फैसला करेगा, वो एक पत्थर होकर कैसे फैसला करेगा? वो पत्थर है। कहा, चचा पत्थर तो है, मामूली पत्थर नहीं, वो जन्नती पत्थर है, चले वो हजरे अस्वद फैसला करेगा। हजरत इमाम मुहम्मद बिन हनफिया रजी अल्लाह तआला अन्हो भतीजे इमाम ज़ैनुल आबिदीन को साथ लेकर चले गए हजरे अस्वद के सामने।
खिताब किया हजर अस्वद से, और कोई मत ख्याल करे ये खिताब बेकार था, इससे कबल सहाबा ने भी खिताब किया है, हजर अस्वद से किया है। सैयदना फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु सहाबा के जुर्मट में हजर अस्वद के सामने आ गए, फरमाया जन्नती पत्थर हजर अस्वद, लोग तुझे चूमते हैं, आज उमर भी तुझे चूम रहा है। खिताब हजर अस्वद से हो रहा है, फरमाया लेकिन फर्क है, लोग तुझे इसलिए चूमते हैं तू जन्नती पत्थर है, लोग तुझे इसलिए चूमते हैं चूमने से गुनाह मुआफ होते हैं, फरमाया उमर भी आज तुझे चूम रहा है। खिताब है हजर अस्वद से, लेकिन इसलिए नहीं चूमता तू जन्नती पत्थर है, इसलिए भी नहीं चूमता कि चूमने से गुनाह मुआफ होते हैं। सहाबा ने अर्ज किया अमीरुल मोमिनीन फिर किस लिए चूमते हैं, फरमाया हजरे अस्वद उमर तुझे इसलिए चूमता है मेरे मुस्तफा ने तुझे चूमा। हजरे अस्वद से खिताब है। आगे इमाम मोहम्मद बिन हनफिया रदी अल्लाह तआला बड़ी शान है अली के बेटे हैं, पूछा हजरे अस्वद बता इमामत किसका हक है, पूछते रहे, हजरे अस्वद ने जवाब नहीं दिया। ये मलका किसी किसी को मिलता है, ये शान अल्लाह किसी किसी को अता फरमाता है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन रदी अल्लाह तआला अन्हु की मौजूदगी में, लोगों की मौजूदगी में हजरे अस्वद से सवाल हुआ, इमाम मोहम्मद बिन हनफिया ने पूछा बता हजरे अस्वद इमामत हक किसका है, हजरे अस्वद खामोश। दूसरी मरतबा पूछा कोई जवाब नहीं, तीसरी मरतबा फिर सवाल दोहराया जवाब नहीं आया, फिर बारी आई इमाम ज़ैनुल आबिदीन रदी अल्लाह तआला अन्हु की, ये हुसैन के बेटे अली इमाम ज़ैनुल आबिदीन है। फरमाया हजरे अस्वद सुन सुन, हुसैन का बेटा बोल रहा है, सुन सज्जाद बोल रहा है, सुन अली बोल रहा है, सुन ज़ैनुल आबिदीन बोल रहा है, बता इमामत हक किसका है। वो एक पत्थर है ना, लेकिन पूछने वाला ज़ैनुल आबिदीन है, अली हुसैन का बेटा अली है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने हजरे अस्वद से पूछा बता इमामत हक किसका है, मेरे चचा का हक है तो मैं मुसल्ला छोड़ देता हूँ या अली का हक है। हजरे अस्वद से आवाज आती है लोगों सुन लो, हुसैन के बाद हक है इमामत का तो इमाम ज़ैनुल आबिदीन का हक। सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अल्लाह ने आपको यह कमाल अता किया था, आपसे पत्थर गुफ्तगू करते हैं और आपकी शान ये है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रंजीदा हुए, रंजीदा हुए, एक शख्स आ गया, नहायत प्यारा चेहरा है, उम्दा लिबास है। कहा ज़ैनुल आबिदीन रंजीदा होने की वजह क्या है, दुनिया है। फरमाया दुनिया की वजह से मैं कभी रंजीदा नहीं हुआ, ये एक फानी चीज है, दारे फानी से गुजर जाएंगे। कहा फिर आखिरत की फिक्र है, फरमाया वो सच्चा वादा है जो पूरा होकर रहने वाला है। पूछा फिर आप परेशान क्यों होते हैं, फरमाया मुझे फितनों का खौफ है, फितनों का डर है, फितनों की वजह से रंजीदा हो रहा हूं। कहने वाला कहता है आपकी शान बड़ी है, आपका मकाम बड़ा है, आप दुआ करते हैं अल्लाह आपकी दुआ कबूल कर लेता है, आप इल्तिजा करते हैं पूरी हो जाती है, रब से मांग लीजिए फितने दूर हो जाएंगे, आपका रंजो गम दूर हो जाएगा। वो दिलासा देता रहा, तसल्ली देता रहा, वो इत्मीनान दिलाता रहा, आखिर चला गया। सहाबा ने पूछा ये आने वाला कौन था, एक अजनबी आदमी था, हमने देखा नहीं, इतने प्यार से गुफ्तगू कर रहा था, मोहब्बत भरी बातें कर रहा था, इसका तारुफ तो करवा दीजिए। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने मुस्कुरा के जवाब दिया बात करने वाला कोई मामूली नहीं था, हजरत खिजर अलैहिस्सलाम उससे बातें कर रहे थे। क्या मकाम, क्या मर्तबा है, क्या शाने रिफाते हैं, क्या बुलंदियां हैं इस घराने की। सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मैदान करबला में ये बचने वाला शहजादा, ज़ाहरी हयात तय्यबा, ज़ाहरी हयात तय्यबा। उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ने पूछा था ये लड़का कौन है, कौन बच गया, कहा ये हुसैन का बेटा अली है। उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद गुस्से में आ गया,
कहने लगा अभी तक हुसैन के घर वालों में से कोई बच गया है, इसको भी कत्ल कर दिया जाए, मेरे सामने कत्ल कर दिया जाए। हजरत सय्यदा ज़ैनब इमाम ज़ैनुलाब्दीन की फूफी जान आगे आ गई, कहा इब्ने ज़ियाद ऐसे नहीं, अगर तू इसे शहीद करेगा पहले मुझे कत्ल करना होगा। इमाम ज़ैनुलाब्दीन ने कहा फूफी जान मुझे भी तो जवाब देने दीजिए ना, ये हुसैन का बेटा अली है, ज़ैनुलाब्दीन है। आपने मत सुन इब्ने ज़ियाद तू कत्ल से डराता है हमें, फरमाया कत्ल होना हमारी आदत है, अल्लाह के रिश्ते में शहीद होना हमारी फजीलत और करामत है। तू किससे डराता है हमें, ये तो हमारी फजीलत है, ये तो हमारी करामत है शहादत, इससे डराता है। इमाम ज़ैनुलाब्दीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, अल्लाह को मंजूर था नस्ल को आगे बढ़ाना था, अब वापस आ गए मदीना मुनव्वरा, वापस आ गए मैदाने करबला के अंदर। हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इमाम अली मकाम के बड़े शहजादे, हजरत अली अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को जिसने नेजा मारा था ना, वो इब्ने नुमैर था। इब्ने नुमैर ने इमाम अली अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को शहीद किया था। वक्त गुजर गया, वक्त गुजर गया, हालात बदल गए, ये काफिला मदीना मुनव्वरा आ गया। इब्ने नुमैर से गलती हो गई, सिपाही था गलती हो गई। यजीद ने ऐलान किया इब्ने नुमैर को पकड़ा जाए, उसे सजा दी जाए, कत्ल कर दिया जाए। अब गलती के बाद ये जान बचाते हुए भागता फिर रहा है, छुपता फिर रहा है। रात की तरीके में अंधेरा है, पहरेदार खड़े हैं, पकड़ा जाऊंगा पना ले लेता है, दिन को सफर जारी रखता है, लोगों का रश होता नहीं पता चल रहा। चलते हुए मदीना मुनव्वरा आ गया, मदीना मुनव्वरा आ गया। रात की तारीकी थी, दरवाजे बंद थे, पनाह की तलाश में, कोई दरवाजा खटखटाता हूं कोई अल्लाह का नेक बंदा मिल जाएगा, रात गुजारूंगा सुबह सफर जारी रखूंगा। दरवाजे बंद थे, चलते हुए एक दरवाजे तक पहुंचा, आधी रात का टाइम था, वो दरवाजा अब भी खुला हुआ नजर आ रहा था। अंदर दाखिल हो गया, कहता है मालिक के मकान से कहूंगा, दरख्वास्त पेश करूंगा, वो मुझे पना दे देगा। जब अंदर दाखिल हुआ तो और खुश हो गया, घर का मालिक इतना नेक है कि आधी रात का टाइम है वो खड़े होकर नवाफिल अदा कर रहा है, नवाफिल पढ़ रहा है, खुश हो गया, मकसद और मुद्दा पूरा हो गया, जो मालिक इतना नेक है वो मुझे पना दे देगा। अब वो पीछे बैठ के इंतजार करने लगा। अब ये नमाज पढ़ने वाला कोई मामूली शख्स नहीं था, सय्यदना इमाम ज़ैनुलाब्दीन खड़े होकर नमाज पढ़ रहे थे। इंतजार करने लगा, नमाज मुकम्मल हुई, सलाम फेरा, इसकी नजर पड़ी चेहराए ज़ैनुलाब्दीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर, डर गया, मैं पनाह लेने के लिए आया था, इधर ही मारा जाऊंगा, मुझे पकड़ेंगे सजा दे देंगे, भागा दरवाजे की तरफ। इमाम ज़ैनुलाब्दीन रज़ियल्लाहु ताला आवाज दी, ए साइल आने वाले कहां जा रहा है, मुसाफिर कौन है, कहां से आए, कुछ बताया नहीं, भागा जा रहा है, तारुफ तो करवाता जा। दरवाजे पे खड़े सोचता है करबला के मैदान में किसने किसको मारा क्या खबर, फिर ज़ैनुलाब्दीन तो अपने खेमे से बाहर नहीं आए, यकीनन इनको नहीं पता होगा। कहने लगा हुजूर मुसाफिर हूं, एक रात की पनाह चाहता हूं। फरमाया जी मुसाफिर है, पनाह भी मांगता है भागता भी जा रहा है, पनाह चाहिए तो आ मैं तुझे पनाह देता हूं। आ गया, आधी रात का टाइम है, ये वो घर है जहां से कोई खाली नहीं जाता, आधी रात का टाइम था, मुसाफिर है ना, आपने उसे पहले खाना खिलाया, खाना खिलाया, उसे पानी पिलाया, फिर आराम के लिए कोई और बिस्तर नहीं दिया, इमाम ज़ैनुलाब्दीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपना बिस्तर अता फरमा दिया, अपना बिस्तर अता फरमा दिया, फरमाया ये मेरा बिस्तर है आराम कर। वो लेट गया, आपने तलवार निकाल ली,
फरमाए घबराने की जरूरत नहीं, तू सोया रहेगा, मैं दरवाजे पे खड़ा पहरा देता रहूंगा, कोई दुश्मन तुझ तक नहीं पहुंचेगा, तू मेरी पनाह में है। सो गया। फजर की नमाज का वक्त करीब हुआ, मेरे इमाम इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह ताला ने उसको बेदार किया, फरमाया उठ नमाज अदा कर, वुजू किया। इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह ताला के पीछे नमाज पढ़ता है, नमाज अदा की, हाथों को जोड़ा, हुजूर आपने बड़ी करम नवाजी फरमाई, मुझे पना दी, खाना खिलाया, पानी पिलाया, इजाजत दीजिए, जाना चाहता हूं। फरमाया चला जा। इजाजत लेकर जाने लगा, आपने आवाज दी, फरमाया सुन, वो तेरे पास कोई सवारी है, मुसाफिर है, कोई सवारी है? उसने कहा हुजूर मेरे पास सवारी नहीं, ऐसे दौड़ता भागता हुआ सफर तय कर रहा हूं। फरमाया बाहर चला जा, गली के कॉर्नर पे मेरा घोड़ा खड़ा है, सवारी के तौर पे वो घोड़ा भी ले जा, मेरी सवारी ले जा। कहता हुजूर बड़ी करम नवाजी। फरमाया हम इसलिए एहसान नहीं करते कोई हमारा शुक्रिया अदा करे, हम तो नेकी करते हैं रब की रजा के लिए करते हैं, अल्लाह राजी हो जाए। जाने लगा ना, फरमाया बात सुन। कहने लगा हुजूर क्या हुक्म है? फरमाया कोई सफरी अखराजात है तेरे पास पास कोई पैसा रुपया कोई दराहिम और दनानीर? उसने कहा हुजूर खाली हाथ कोई चीज नहीं। आपने उसे दराहिम भी अता फरमाए, सफर में काम आ जाएंगे, रख ले अपने पास। उसने कहा हुजूर इनायत पर इनायत, करम पर करम, शुक्रिया अदा किया, चला गया। वो घोड़े के करीब आया, हाथ रखा, दिल की कैफियत बदल गई। फिर वो पलट के आया, मेरे इमाम ने देखा, दोबारा आ गया, तीसरी मर्तबा आ गया। फरमाया आ जा, किसी और चीज की जरूरत है सवाल कर, ये तुझे वो भी अता कर दिया जाएगा। मां क्या चाहता है, तुझे वो भी अता कर दिया जाएगा। उसने हाथों को जोड़ा, अर्ज करता हुजूर आपने मुझे पहचाना नहीं, ये पूछना चाहता हूं, आपने मुझे पहचाना नहीं है? आपने नजरें उसके चेहरे पे गाड़ के फरमाया, फरमाया अरे बदबख्त, कोई बड़े भाई के कातिल को भी भूल सकता है? इब्ने नुमैर है ना, मैदाने करबला में मेरे बड़े भाई अली अकबर को शहीद करने वाला। उसने कहा हुजूर पहचान लिया? फरमाया मैंने पहली नजर में ही पहचान लिया था। वो तड़प के रह गया, आंखों में आंसू आ गए। उसने कहा हुजूर पहचान लिया, फिर बदला क्यों नहीं ले लिया, इंतकाम क्यों नहीं ले लिया? मुझे कत्ल कर दिया होता ना, बदला ले लेते। फिर ये खाना किस लिए है, ये पानी पिलाना किस लिए है, ये बिस्तर अता करना किस लिए है, ये सवारी अता करना किस लिए है, ये सफरी अखराजात देना किस लिए है, ये सारी इनायात किस लिए है? फरमाया दुनिया वालों को बताना है, जो करबला के मैदान में तुमने किया वो यजीदी किरदार था, ये जो देख रहे हो ये हुसैनी किरदार। वो यजीदी किरदार था, ये जो तुम देख रहे हो ये हुसैनी किरदार। बे लड़े जिसने यजीदी फौज को दे दी शिकस्त, बे लड़े जिसने यजीदी फौज को दे दी शिकस्त, आप हैं वो सब्र की तलवार ज़ैनुल आबिदीन वाला, अजमतों वाला, रिफतों वाला। किस किस का जिक्र हो और किस अंदाज से जिक्र हो, वो ताजदार बरेली, इमाम अहले सुन्नत, इमाम मोहब्बत, इमाम अश्शा अहमद रिजा खान फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने हमें दरस दिया है, कहना ढंके की चोट कहना, मिंबरों पर बैठकर कहना कि तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर का।